पाठ 14 पर्यायवाची शब्द, synonyms, देखिये, पढ़िये और समझिये, पहाण, शैल, पर्वत, नग, गिरी, फूल, सुमन, उसुम, पुश्प, प्रसून, यहां पर्वत, नग, गिरी तथा शैल, सभी शब्दों का अर्थ समान है, यह सभी परस पर पर्यायवाची है, यहां सुमन, कुसुम, पुश्प, तथा प्रसून, सभी शब्दों का अर्थ समान है, यह सभी परस पर पर्यायवाची है, इस प्रकार हम कह सकते हैं, समान अर्थ बताने वाले शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं, पर्यायवाची शब्दों को समानार्थी शब् भी कहते हैं. निम्न लिखित पर्यायवाची शब्दों को याद कीजिए. गजानन, विनायक, तालाब, सरोवर, जलाशे, सर, देवता, देव, अजर, सुर, पक्षी, खग, विहग, पकेरू, पहाड, पर्वत, अचल, गिरी, भूमी, भू, धरा, धर्ती, मचली, मीन, मतस्य, जश, रात्री, रात, निशा, रजनी, सूर्य, दिनकर, रवी, आदित्य, समुद्र, सागर, रतनाकर, वारिधी, जल, वारी, नीर, अम्बु, घोडा, अश्व, हाय, घोटक, गधा, गर्धब, रासब, खर, गाय, गो, धेनु, सुर्भी, किताब, पुस्तक, ग्रंत, पोथी, पुत्र, सुत, बेटा, आत्मज, हिरन, म्रिग, सारंग, हरिण, गुरु, शिक्षक, अध्यापक, आचार्य, कमल, पंकज, नीरज, अर्विंद, साप, सर्प, भुजंग, विश्धर, बंदर, वानर, कपी, मर्कट, घर, ग्रिह, सदन, आलय, शिव, महादेव, भोलेनात, प्रलयंकर, गंगा, जानवी, सुर्सरी, भागीरथी, लक्ष्मी, श्री, रमा, विश्णुप्रिया, पुत्री, सुता, आत्मजा, बेटी, माता, अंबा, मा, जननी, पिता, जनक, पित्र, तात, राजा, न्रिप, नरेश, भुपती, आग, अनल, अग्नी, पावक, पेड, व्रिक्ष, तरु, विटप्, आदमी, नर, मानव, मनुष्य, बादल, घन, मेग, वारिद् झाल, हुआ